कस्टमर का ये फ़ोन गिरने के बाद चलना बंद हो गया और भाई साहब का कहना है कि मैंने इस फ़ोन को दूसरे शॉप पे भी दिखाया था और उन्होंने कहा कि इसका डिस्प्ले ख़राब हो गया है और इसका डिस्प्ले का खर्चा 4000 बताया था और भाई साहब का भी कहना था कि इसमें ओरिजिनल डिस्प्ले ही लगाना है। तो मैंने बोला कि मैं मात्र इसको 3000 में वो भी ओरिजिनल डिस्प्ले लगा के दूंगा और ये देखिए मैंने इसमें ओरिजिनल डिस्प्ले मंगाया और लगाया। इससे कस्टमर भी खुश हो गया और मैं भी खुश हो गया।